देखो, इसे बनाने में ना टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन जब बन जाएगा ना तो इसे खाने में मज़ा भी उतना ही आएगा। तो चलो थोड़ा सा टाइम दे ही देते हैं और टेस्टी सा पुलाव बनाते हैं। अभी तक मैंने जो भी इसमें डाला है सभी को मैंने स्क्रीन पे लिख दिया है, पर हाँ, नमक और हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालना। और इसके बाद डाल दे रहा हूँ अदरक लहसुन पेस्ट, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और आलू। और हाँ, हरे मटर तो बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि इसके बिना पुलाव अधूरा सा लगेगा। टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने इसमें पाव भाजी मसाला और गरम मसाला भी डाला है। और 1 कप चावल को मैंने धुल के डाल दिया, साथ में घी 2 छोटे चम्मच। अब ये सब चीज डालने के बाद हमें इसे एक बार मिक्स करना है, लेकिन बड़े हल्के हाथों से। फिर जितना चावल लेंगे ना उसका दुगना पानी डालेंगे। तो मैंने 1 कप चावल लिया था,